कहती है कि टीचर सबको कुछ आता जाता नहीं है। अच्छा तो तुम ही पढ़ाओ, हम लोग पढ़ने आ रहे हैं, पढ़ाओ। अभी अभी खान सर ने अंजना ओम कश्यप को तगड़ा जवाब दिया है। पढ़ाओ कि 2000 के नोट में छिपा हुआ है, पढ़ाओ। पढ़ाओ कि कैसे तलवे चाटे जाते हैं, हम लोग भी आके सीखेंगे। शिक्षक तो कह रही है कि इनको कुछ नहीं आता है। अरे कोई शिक्षक तलवे नहीं चाटता है। अंजना ओम कश्यप और ऑनलाइन कोचिंग पढ़ाने वाले टीचरों के बीच काफी तगड़ा विवाद हो गया है। अंजना ओम कश्यप का तो ऐसा हिसाब हो गया है, एक तो चोरी ऊपर से सीनाजोरी।